बात बात इतनी थी यू बिना बात कहनी थी पर आपसे एक बात कहनी थी चलिए यहीं से शुरुआत करते हैं आज सर्फ बात की बात करते हैं मीथी कड़वी चटपटी बातें छूटी बातें सची बातें बुरी और अच्छी बातें पकी बातें कच्छी बातें कस्मे बातें प्यार वफासब बाते हैं बातों का क्या पर लोग हैं कि बात छेड़ते हैं बात पकड़ लेते हैं बातों को हवा में उड़ा देते हैं बा बात बीन लेते हैं, मुहूं से बात छीन लेते हैं, बात बेबात बढ़ सकती हैं, बात बढ़कर बतंगड भी बन सकती हैं। बात किसी को खल सकती हैं, बात हाथ से निकल सकती हैं, बात किसी को लग सकती हैं, बात सुलक सकती हैं। कहीं तो बात भा जाती हैं, कभी सुन्दर ही अंदर कोई बात खा जाती हैं। बड़ी छोटी लंबी चोड़ी बातें, बुजर्गों बच्चों सी बातें, आज कल परसों की बातें, वही सारी परसों की बातें, बढ़िया बातें, घटिया बातें बात पर बात याद आती हैं, एक आध नहीं कई साथ याद आती हैं, हर बात के दो माइने होते हैं, हम खुद निकाल लेते हैं, जो हमें चाहने होते हैं यूँ ये माइने भी कई होते हैं, और ये सारे के सारे गलत सही होते हैं, मेरी बात मानिये, बातों में न उलचिये देखिए कहां आगे हैं बातों बातों में बात फंस सकती है दांतों में कई बार बात मुह में अटक जाती है और कई बात बात मुद्दे से भटक जाती है बात निकलती है तो दूर तलक जाती है ये दुनिया है अपनी बात से पलट जाती है लोग बात के धनी नहीं है बात इसलिए बनी नहीं है बात चलती है निकलती है बात बढ़ती है गटती है बात पलटती है बिगडती है बात उलचती है सुलचती है बात फैलती है उरती है बात उठती है बात दबती है पर बात में दम है ये बात क्या कम है क्या बात है क्या बात है लोग बात फेर देते हैं बात गांठ में बांध लेते हैं बात खुल सकती है बात टल सकती है बात उचल सकती है बात संभल सकती है सुना है बात कट सकती है पलट सकती है सुरट सकती है बात खटक सकती है कभी कोई बात असर कर जाती है कई बार बात घर कर जाती है कोई बात नहीं ये कोई नई बात नहीं जरा सी बात है चलिए बात पी जाते हैं पर बात पच्छती नहीं है मुक्तसर सी बात है तोल मोल करकर बात कही जाती है सुना है वो बात फिर सुनी जाती है बात पर जोर फिजूल देते हैं जाने क्यों बात को तूल देते हैं बाल सही पर बात की खाल न निकालिये बात पर मिट्टी डालिये बीती बात सारिये राद गई बात गई बीद गई सुब बात गई निरथक ये सार्थक बातें निरंतर चल सकती है ये अथक बातें चल ये बात खतम करते हैं यू बात कहनी कितनी थी वैसे बात बस इतनी थी ये अम्मी थर्श जी की रशना थी और मैंने इसे दुहराया मैं कर्नल प्रदीप हूँ इस कर्नल प्रदीप अनस्थीसियॉल्जिस फो यू प्रॉम सिकंडराबाद थैंक यू